हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल लुक्स एंड फ्लेवर्स। दोस्तों आजकल खांसी ज़ुकाम की समस्या बहुत ही ज़्यादा कॉमन है। बच्चों से लेकर के बड़ों तक सभी को ये प्रॉब्लम हो रही है। तो इसके लिए दोस्तों हम रोज़ाना बाहर की दवाइयाँ नहीं खा सकते हैं। इसके बजाय कुछ घरेलू नुस्खे हैं, कुछ होम रेमेडीज़ हैं जिनको इस्तेमाल करके आप खांसी, कफ, छाती में जमा बलगम से तुरंत राहत पा सकते हैं। और दोस्तों ये जो नुस्खे हैं ये पूरी तरह से सुरक्षित होते हैं, पूरी तरह से सेफ़ होते हैं, इनके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होते। तो आज जो मैं नुस्खे आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ दोस्तों, ये मेरे खुद एक्सपीरियंस किए हुए हैं और मेरी मम्मी दादी हमेशा से ये नुस्खे इस्तेमाल करती रही हैं, इसलिए मैं आपके साथ भी इसको शेयर कर रही हूँ। तो चलिए देखते हैं क्या नुस्खे हैं, इनको कैसे इस्तेमाल करना है। दोस्तों सबसे पहला तरीका है ये लहसुन। लहसुन जो होता है वो एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है, एंटी बैक्टीरियल होता है और ये कई तरह की बीमारियों से लड़ने में मददगार होता है। लहसुन खाने से आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ती है और बहुत सारी बीमारियां दूर होती हैं। तो लहसुन को कैसे इस्तेमाल करना है, सबसे पहले क्या करें, आप लहसुन की कुछ कलियां ले लें और इसको आप छील लें, इसके छिलके को निकाल दें। इस तरह से लहसुन के छिलके को आप निकाल करके अलग कर लें। तो सबसे पहला तरीका तो ये है कि आप क्या करें, सुबह सुबह खाली पेट 2 लहसुन की कलियों को निगल लें। बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से हम कोई गोली खाते हैं, कोई दवा खाते हैं, उसी तरह से आपको लहसुन को पानी के साथ में निगल लेना है। तो 2 लहसुन की कलियां आप इस तरह से खाएं। जो लोग कच्चा लहसुन नहीं खा सकते वो लहसुन को भून करके खा सकते हैं। कैसे भून कर लहसुन खाना है इसकी भी मैंने एक वीडियो अपने चैनल में अपलोड करी है, का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। आप चाहे तो वो वीडियो देख सकते हैं कि किस तरीके से आपको लहसुन को भून करके खाना है। जो लोग लहसुन नहीं खा सकते हैं, गोली की तरह से नहीं निगल सकते, उनके लिए आप क्या करें, थोड़ा सा लहसुन ले लें और थोड़ा सा पानी डाल करके ना उसको हमाम दस्ते में कूट लें। इस तरह से आप देख सकते हैं कि मैंने इसको हमाम दस्ते में कूट लिया है। कूटने के बाद में क्या है, इसका जो पानी निकल कर आ जाएगा, इसका जो रस है वो निकल जाएगा। इसको आप छन्नी की मदद से या फिर किसी कपड़े की मदद से छान लें। ये जो रस है इसको आप चाहें तो इसी तरह से भी ले सकते हैं या फिर चाहें तो इसमें आप 1 चम्मच शहद मिला सकते हैं। इस तरह से ये रेमेडी तैयार हो जाएगी। इस रेमेडी को आप दिन में 2 से 3 बार लें। बड़े हैं तो आधा आधा चम्मच दिन में 3 बार लें। छोटे बच्चों को दे रहे हैं तो 1/4 चम्मच दे सकते हैं या फिर चाहे तो उंगली से भी इसको चटा सकते हैं, उससे भी बहुत जल्दी आराम आता है। ये जो दोनों तरीके हैं ये आपकी छाती में जमा कफ को, बलगम को दूर करते हैं, खांसी को दूर करते हैं, गले की सूजन को, खराश को ख़त्म करते हैं और दूसरा इससे आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ती है। खास करके अभी जब कोरोना का टाइम चल रहा है तो इम्यूनिटी का स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी है और लहसुन क्या करता है, आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है। तो चलिए जानते हैं दूसरा तरीका क्या है। दूसरा तरीका है ये लौंग। दोस्तों लौंग जो होता है वो नेचर वाइज ही एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल होता है। ये ना सिर्फ आपको खांसी में आराम देता है बल्कि छाती में जमा कफ को दूर करता है, आपकी सांस की नली को साफ करता है, आपके गले में सूजन है, खराश है, इन्फेक्शन है, सूखी खांसी की समस्या है, उसको भी दूर करता है। लौंग को कैसे इस्तेमाल करना है, आपको 2 लौंग लेने हैं और 1 गिलास पानी में डाल करके इसको आप रात भर के लिए भिगोकर छोड़ दें और सुबह उठने के बाद में आप इसको उबाल लें, अच्छे तरीके से इसको बॉईल कर लें। तब तक इसको बॉईल करें जब तक कि ये आधी मात्रा में रह जाए। इसके बाद में आप क्या करें, इस पानी को आपको एक साथ नहीं पीना है। दिन में 2 से 3 बार थोड़ा थोड़ा करके आप इस पानी को पी लें। चाहे तो इसमें आप शहद भी मिला सकते हैं। बच्चों को दे रहे हैं तो 1-1, 2-2 चम्मच आप बच्चों को भी दे सकते हैं। बहुत ही अच्छा तरीका है आपकी छाती में जमा कफ को दूर करने के लिए, खांसी को दूर करने के लिए और जो भी आपकी छाती में, नाक में ब्लॉकेज है उसको ख़त्म करता है। तीसरा तरीका जो है दोस्तों वो शायद ही किसी के घर में ना इस्तेमाल किया गया हो क्योंकि ये बहुत ही कॉमन तरीका है खांसी ज़ुकाम कफ को दूर करने के लिए और शायद हम इसको आज भूल भी चुके हैं। तो मैं आपको वही याद दिलाने जा रही हूँ। ये नुस्खा मेरी मम्मी हमेशा इस्तेमाल करती थी। जब भी हम लोगों को खांसी होती थी, कफ होता था तो यही नुस्खा हमें दिया जाता था। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको 1 टुकड़ा अदरक का लेना है। अदरक को छील लें, पहले छील करके इसको धो लें और इसको घिस करके इसका रस निकाल लें। तो रस निकालना तो आप सबको पता ही है, तो मैंने आपको दिखाया नहीं। इस तरह से मैंने रस निकाल करके रख लिया है अदरक का। 2 से 3 चम्मच ये अदरक का रस है।
इसमें अब आपको क्या करना है, सबसे पहले इसमें आपको थोड़ी सी काली मिर्च मिलानी है, कुटी हुई काली मिर्च। इसमें आप 1 से 2 चुटकी मिला लें इस तरह से। इसके बाद इसमें आप मिलाएं लगभग 1 चुटकी हल्दी पाउडर। तीसरी चीज़ जो आपको मिलानी है वो है 1 चुटकी सेंधा नमक। सेंधा नमक नहीं है तो जो नॉर्मल नमक है वो भी मिला सकते हैं। ये तीनों चीज़ें मिलाने के बाद में आपको इसमें डालना है 1 चम्मच शहद। इस तरह से मैंने शहद डाल दिया इसमें। अब इसको आप अच्छे तरीके से मिक्स कर लें और ये हमारा जो नुस्खा है ये बन करके तैयार हो चुका है। ये इतना ज़्यादा असरदार नुस्खा है, इतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, बच्चों से लेकर के बड़ों तक सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। चाहें तो आप बच्चों को इसे उंगली से चटाएं, धीरे धीरे दिन में कई बार उंगली से इसको चटाएं। आप देखेंगे कि 1 से 2 दिन के अंदर ही बच्चों की खांसी, ज़ुकाम, कफ़, छाती अगर ब्लॉकेज है, छाती में कफ़ जमा है तो वो ख़त्म हो जाएगा। बड़े ले रहे हैं तो दिन में आप आधा आधा चम्मच ले सकते हैं 3 से 4 बार। लेकिन ध्यान रखें कि जब भी आप इस नुस्खे को ले रहे हैं उसके बाद 1 घंटे तक आप पानी ना पिएं और रात में सोते समय आप इसको ज़रूर लें ताकि आपके गले में लगे और आपको फ़ायदा करे। तो इस तरह से दोस्तों ये तीनों जो नुस्खे मैंने आपको बताए ये तीनों बहुत ही ज़्यादा असरदार हैं, बहुत ही कारगर हैं खांसी कफ की समस्या को दूर करने के लिए। और सबसे अच्छी बात है इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बच्चों से लेकर के बड़ों तक आप इसको दे सकते हैं आराम से। और इसके अलावा जब भी आपको खांसी कफ की समस्या रहती है तो पूरे दिन में आप हल्का गर्म पानी पिएं। इससे क्या होता है, छाती की जमा कफ जो होती है वो निकल जाती है। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, फैमिली में, फ्रेंड्स में इसको शेयर करें ताकि उनको भी इसका फ़ायदा मिल सके। और वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और मेरे चैनल लुक्स एंड फ्लेवर्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आपसे मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सुरक्षित रहें।